इंग्लिशात सांग हा. इंग्लिशात सांग. English. मला नाही हिंदी. Hindi, English, okay. We try in English. ओके. Because we ते are युट्यूबचे होतले. we are from Goa now. ओके. Okay, this is a totally different fridge actually. The older one and this one is totally different. This is inverter compressor fridge. Okay, so it is totally digital like. Only you don't have the digital display over here. Okay, and the old one is the simple fridge, manual fridge. This one is the freezer. Okay, this is the freezer and this one is the refrigerator. Okay, the main setting of the freezer is here. There is one knob is there. See this one. The minimum is 1 and maximum is 6. Actually, no, the cooling is forming in freezer compartment, and from freezer the cooling is sharing in ref compartment. So this is setting is of freezer compartment. Okay, this 1 means minimum cooling and 6 means maximum cooling. Actually, normal we are keeping 1 to 3 normal cooling. Okay, actually this is according to the season wise also you can vary the temperature. 1 and 2 we are keeping mostly in winter season, and in monsoon we are keeping on 3, and summer we are on optimal on 5. Okay, this is the normal. Now I am keeping a normal temperature is 3 degree temperature. समझता है ना मैडम? ओके, मेरा इंग्लिश थोड़ा कच्चा है. ओके, तो वही अभी हम लोगों ने टेम्परेचर सेट कर दिया उसका फ्रीजर का. तो ये फ्रीजर कंपार्टमेंट है मैडम. तो यहाँ से आपको रेफ्रिजरेटर में कितना कूलिंग चाहिए उसको सेट करने के लिए यहाँ पे नॉब दिया गया है, क्योंकि यहाँ से कूलिंग नीचे शेयरिंग होगा. यहाँ लिखा हुआ है देखो, मैक्सिमम और मिनिमम लिखा है. अगर आप मिनिमम पे रखते हो इसको तो मिनिमम कूलिंग नीचे जाएगा, अगर इसको मैक्सिमम करोगे तो मैक्सिमम ज़्यादा कूलिंग हो जाएगा. तो नॉर्मल हम लोग रखते हैं ऑप्टिमल पे. तो आपको एक बात की ध्यान देनी पड़ेगी कि जब भी आप यहाँ पे कुछ सामान वगैरह रखते हैं तो कभी कभी क्या होता है, बाय मिस्टेक नॉब हिल जाता है. तो अगर ये साइड में होगा तो मिनिमम कूलिंग होगा नीचे, ये साइड में होगा तो मैक्सिमम कूलिंग, ज़्यादा कूलिंग होगा, आपको प्रॉब्लम आएगा. तो नॉर्मल इसको आपको ध्यान देना पड़ेगा. समझा? ये फुल फ्रीजर कंपार्टमेंट. यहाँ पे कूल पैक दिया गया है. कूल पैक का मेन बेनिफिट है, अगर कुछ टाइम के लिए लाइट चली जाती है तो 4 घंटा तक एक कूल पैक से एक कंपार्टमेंट में कूलिंग शेयरिंग होता है. ओके, उसके बाद कूलिंग थोड़ा धीरे नीचे होना चालू होगा. 4 घंटा तक आपको कूलिंग मिलेगा. इसके ऊपर अगर आप आइसक्रीम वगैरह रखते हैं तो मेल्ट नहीं होगा, लाइट गया तो भी. कूल पैक का मेन बेनिफिट, क्योंकि इसके अंदर एक कूलेंट रहता है मैडम. जब भी ये एकदम चिल्ड हो जाता है तो ज़्यादा टाइम के लिए रहता है. उसी तरह हम लोगों ने यहाँ पे आइस क्यूब बनाने के लिए आपको दिया है. यहाँ पे आप पानी डाल के रख सकते हैं, इसमें पानी डाल के रख सकते हैं. जब आइस बनने के बाद इसको आप लोग ट्विस्ट कर सकते हैं, एक क्यूब इसमें आएगा आपको. ओके, अगर आपको ज़्यादा स्पेस चाहिए तो आप इसको निकाल के बाहर भी रख सकते हैं पूरा, और पूरा स्पेस यूटिलाइज कर सकते हैं. ज़रूरत है तभी आप इसको करेंगे. इसको 2 बॉटल काट दिए गए हम लोगों ने नॉर्मल, एक बड़ा वाला एक छोटा वाला फ्रीजर के लिए. ये हुआ फ्रीजर कंपार्टमेंट, और ये है रेफ्रिजरेटर. यहाँ पे कूलिंग शेयरिंग होता है ऊपर से लेके नीचे तक. यहाँ पे हम लोगों ने आपको फ्रेश रूम दिया है, इसको हम लोग मिनी फ्रिज भी बोलते हैं. -1 डिग्री टेम्परेचर मेंटेन होता है इसमें. यहाँ पे आप लोग मिल्की आइटम या डेयरी आइटम व्हाटएवर क्या वो आप यहाँ पे रख सकते हैं. अगर आप नॉनवेज हो तो कभी कभी फिश क्या अगर आपको अपने फ्राई करने के लिए निकाल दिया तो कुछ बच गया तो आप यहाँ पे रख सकते हैं आराम से. तो रात के टाइम उसको निकाल के फ्राई कर सकते हैं. ज़्यादा टाइम के लिए नहीं है, कम टाइम के लिए, क्योंकि यहाँ पे रखा तो वो अच्छा भी रहेगा, फ्रेश भी रहेगा और सॉफ्ट भी रहेगा. वापस ऊपर डालोगे तो वापस हार्ड हो जाएगा, तो उसको निकाल के तुरंत फ्राई नहीं कर पाओगे आप, उसको डिफ्रोस्ट करना पड़ेगा पहले. ओके, उसके बाद है इजी स्लाइड ट्रे. यहाँ पे हम लोगों ने ग्लास शेल्फ दिए गए हैं. एक इजी स्लाइड, इजी का मतलब है अगर पीछे कुछ है तो सामने का कुछ निकालने की जरूरत नहीं आपको. एक पूरा आपको आप खींच सकते हैं उसको स्लाइडली, और पीछे जो भी है आप निकाल सकते हैं. हाँ, इजी स्लाइड. ग्लास शेल्फ दिया है इसको. और ये है वेज बॉक्स. जितना भी वेजिटेबल है आपका कंपलसरी वेज बॉक्स में ही डालना है, क्योंकि ये फ्रिज में थोड़ा स्ट्रॉन्ग कूलिंग होता है मैडम. यहाँ पे ऊपर अगर कहाँ भी आप वेजिटेबल रखते हो तो 3 दिन में ख़राब हो सकता है आपका, 3 दिन के बाद. ओके, इसीलिए वेजिटेबल कंपलसरी वेज बॉक्स में डालना है. वो वेजिटेबल भी आपको एक तो कपड़े में लपेटना हो है, नहीं तो पेपर में लपेटना है. प्लास्टिक बैग में मत डालो. ओके, तो वेजिटेबल यहाँ आएगा. यहाँ पे हम लोगों ने कूल वॉल भी दिया है. ये इसका एडवांस है फीचर. कूल वॉल का मतलब क्या है, जब ये कूलिंग होता है ना, ये पूरा कूल होके रहता है. जैसा ऊपर हम लोगों ने दिया है कूल पैक, उसी तरह एक कूल वॉल है. ये कूल होने के बाद अगर लाइट भी जाती है तो इसमें से कूलिंग आपको शेयरिंग हो जाता है मैडम. हाँ, 4 घंटा तक. ओके, और यहाँ पे बॉटल गार्ड हम लोगों ने
बॉटल गार्ड दिए गए हैं। ये बड़ा बॉटल गार्ड टॉल बॉटल के लिए, ये मीडियम और ये छोटा वाला टॉल बॉटल लंबा बॉटल के लिए। यहाँ पे 2-in-1 बॉटल गार्ड दिया गया है आपको। आप यहाँ पे चाहिए तो नींबू लगा रख सकते हैं, एग्स रख सकते हैं, नहीं तो एज ए नॉर्मल बॉटल गार्ड भी आप यूज़ कर सकते हैं। अगर यहाँ पे कुछ आपको टॉल बॉटल वगैरह लगाना है तो इसको हम लोग खींच के यहाँ पे लगा सकते हैं, ऑप्शन दिया गया है, उसको ऊपर नीचे कर सकते हैं। बाकी के लिए एक ही जगह फिक्स दिया गया है। ओके ओके। और एक खासियत है इसका, यहाँ पे हम लोगों ने दिया है आपको मॉडल सीरियल नंबर, यहाँ ऊपर मॉडल सीरियल नंबर, और यहाँ पे उसके साथ हम लोगों ने कॉल सेंटर का भी टोल फ्री नंबर दिया गया है। अगर कुछ भी फ्रिज में कंप्लेंट प्रॉब्लम आता है मैडम, तो आप सीधा कांटेक्ट कर सकते हैं कॉल सेंटर को। कॉल सेंटर इज़ द बेस्ट ऑप्शन। आपको इधर उधर किधर जाने की जरूरत नहीं है, सीधा टोल फ्री नंबर पे आप कॉल कीजिएगा। ओके। पूरे फ्रिज के लिए 1 साल का वारंटी है, और इसका जो कंप्रेसर है उसके लिए 10 साल का वारंटी है। यहाँ पे लिखा हुआ है। कुछ लोगों का, बहुत लोगों का गलत फहमी होता है, वो लोग बोलते हैं 10 ईयर वारंटी पूरे फ्रिज के लिए है, लेकिन यहाँ पे लिखा रहता है मैडम 10 ईयर वारंटी ऑन द कंप्रेसर डिजिटल इन्वर्टर। मतलब ओनली कंप्रेसर के लिए 10 साल का वारंटी है, फ्रिज के लिए 1 साल का वारंटी है। अगर आपको चाहिए तो आप इसका वारंटी बढ़ा भी सकते हैं, लेकिन उसके लिए आपको एक्स्ट्रा पे करना पड़ता है। ओके, आप 3-4 साल तक उसका बढ़ा सकते हैं। जब कंप्रेसर ये ऑन होता है ना फ्रिज, तो दोनों साइड में स्लाइटली गर्म होगा, ये नॉर्मल है। ओके, साइड में आप उसको ब्लॉक मत कीजिएगा, क्योंकि उसको वेंटिलेशन के लिए चाहिए, ओपन चाहिए। ऊपर आप एज ए टेबल यूज़ कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ऊपर के लिए आप रख सकते हैं। इसको खींचने के लिए दिया गया हैंडल नहीं है, इसको हैंडल फ्री है रेफ्रिजरेटर। अभी कूलिंग नहीं है, अभी कूलिंग होने के बाद थोड़ा जाम आता है वो। कभी कभी ना खोलने का भी एक तरीका रहता है मैडम फ्रिज। मोस्टली लोग क्या करते हैं, तो उसमें क्या होता है ना, इसमें अगर कुछ बॉटल वगैरह है तो आपको गिर सकता है मैडम। तो उसको कंफर्टेबल ओपन करने के लिए याद इसको पकड़ के इसको आराम से खोलो। इसको खोलना है तो इसको पकड़ो, इसके आराम से, ये कंफर्टेबल खोल ओपनिंग है। ठीक है, और कुछ पूछना है आपको? इसके ऊपर माइक्रोवेव रख सकते हैं? नहीं, माइक्रोवेव इसके ऊपर नहीं रख सकते। नॉर्मल कोई लाइट चीज जो भी है आप रख सकते हैं आराम से, क्योंकि ऊपर भी गर्म होगा, ये दोनों साइड में भी गर्म होगा। ओके, और कुछ पूछना है आपको? थैंक यू। या वेरी मोस्ट वेलकम।